तो भिडियोटा हूँ क्रिसमस दिन आम प्लान लगे फिस्ट करूँ बट वर्षा सब कैंसल होगा भाविलु घरे ही बन खाइबू कहीं से दिन ही समस्त छुट्टी थी गोटे पिला को अन्नपूर्णा पत्र आने कहला तो घंटे लगे चिन्ह रास्तार आसला आम खाया स्टार्ट कर ये कॉर्न खाइलु जोटा माई पु को दबा को लेकिन निजे खाइबार कैप्चर होती सेटा खाई स्टार्टर प्रिपेरेसन करूँ आइटम लिस्ट लंबा था बट टाइम नाला टिके पिकनिक भाई आसापे आम समस्त कबाड़ पाखे आसी बस जाइचु एटी बनूची मशरूम सल्ट एंड पेपर ता सहित चिकेन पकोड़ा भी बनला जो दीटा बहुत टेस्टी था आम 3 जन तो सहीटा ही भरपेट खाई देलु कहीं लंच टाइम हो जाता 2टा बाजी जाता तापर समस्त एक्साइटमेंट खत्म हो गला आम पलि आसलु माई मामा हरिका रोसई कर मटन तैयारी चलता सहित सालाड भी बन जाता आठी पहुँची गला आज आम दिन गेस्ट फास्ट टाइम आसाला मटन खायापी तो वेलकम करा फिर 4टा बेले खाଇବା रेडी जाइए समस्ते खाई आम सब एत कथा खाइल बट ये तो किसी खाई पार गोटे ऑरेंज खाई मुझे सांता कस्ट्यूम पिंधे अनेक रही कौन ये सब हो रेडी गला लिटिल सांता।